अस्सलाम वालेकुम। ਤੁਸੀਂ देख रहे हो मुंद्रा फैन साहिवाल यूट्यूब चैनल। ਆਪਾਂ ਵੰਡੇ ਦੀ ਤਿਆਰੀ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਜਾਨਵਰਾਂ ਨੂੰ ਪਾਉਣ ਲਈ। ਅੱਜ ਜ਼ਰਾ ਕੰਮ ਤੋਂ ਥੋੜਾ ਲੇਟ ਹੋ ਗਏ ਸੀ ਤੇ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਟਾਈਮ ਕਾਫੀ ਹੋ ਗਿਆ, ਤਕਰੀਬਨ 8:30 ਪੌਣੇ 9 ਦਾ ਟਾਈਮ ਹੋ ਗਿਆ। ਤੇ ਵੰਡਾ ਤੇ ਫਿਰ ਸ਼ਾਮ ਦਾ ਜ਼ਰੂਰ ਦੇਣਾ ਸੀ ਨਾ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ, ਕਿਉਂਕਿ ਰਾਤ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕੱਢਣੀ ਹੈ। ਤੇ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਚਿੱਟਾ ਚਿੱਟਾ ਉੱਪਰ ਨਜ਼ਰ ਆ ਰਿਹਾ, ਇਹ ਹੈ ਬਾਈਪਾਸ ਫੈਟ 99%। ਇਹ ਤੇਲ ਦਾ ਤੇ ਘਿਓ ਦਾ ਮੁਤਬਾਦਲ ਸਮਝ ਲਓ ਤੇ ਰਿਜ਼ਲਟ ਉਸ ਤੋਂ ਅੱਛੇ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਿਲਣਗੇ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ। ਬਾਕੀ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦਿਖਾਉਂਦੇ ਹਾਂ ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਜਾਨਵਰਾਂ ਨੂੰ ਪਾ ਕੇ ਤੇ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸ਼ੌਕ ਨਾਲ ਲਗਨ ਨਾਲ ਖਾਂਦੇ ਹੈਗੇ। ਰੋਕ ਦੇ ਮਿਕਸਿੰਗ ਕਰ ਲੈਨੇ ਆਪਾਂ ਇਹਨੂੰ ਅੱਛੀ ਤਰ੍ਹਾਂ थोड़ी जी तूड़ी भी ऐड करांगे ताकि पेट भर जाए थोड़ा जिहा उन्हां दा। बस इन्नी 4 जानवर वंडा आपां उन्हां लई लिया है तकरीबन 2 किलो तो ज़्यादा, 2.25 किलो 2.5 किलो के राउंड अबाउट वंडा सीगा। यह मिनरल मिक्सर पाया है इस पानी दे विच। इहनूं आपां कर लेना हल करके ते आपां इंशाअल्लाह जानवरां नूं कर देना पेश। आपां हुण थोड़ा जिहा पानी का छटा ला लेना। मिनरल मिक्सचर इहदे विच पाया आपां पा के ना ते आपां इहनूं कर लेना हुण मिक्स। ये लेट हो गया यार। तुहानूं दिखा रहे हैं जी वंडा मिक्स करके आप इंशाल्लाह पेश कर देना जानवरां दे अगे। लो जी ये मिक्स हो गया अच्छी तरह। लो जी आप पा दिता इन्होंने वंडा थोड़ा जहा। हूँ इंशाल्लाह खा लैणगे तो फिर आप होर पा देंगे इन्होंने, क्योंकि एक ही बारी ज़्यादा पा दिए ना इन्होंने तो फिर खाते नहीं सही। थोड़े सामने माशाल्लाह खाना शुरू कर दिता इन्होंने। वो पाले छतरे नूं आपां छोटे नूं अज इंजैक्शन भी लगाना खांसी का। कल उन्होंने लाया सी पहला, अज उन्होंने दूसरी डोज देनी है, वो भी आप इंशाल्लाह हुणे ला देनी है। तो इन्हूं फ़र्क कोई है तकरीबन 30 तो 40% फ़र्क है पहली खुराक नाल। उम्मीद करते हैं इंशाल्लाह 2 दिन होर लाया ना तो इंशाल्लाह मुकम्मल आराम आ जाएगा इन्हें। आप इंशाल्लाह कल वाले इंजैक्शन दोबारा इनू रिपीट करन लगे डोज। यह देख सकते जो तुसीं एनएक्जेन इंजैक्शन है। कल आप लाया सी इनू 2 सीसी इनू अज लावांगे इंशाल्लाह। और अल्लाह के घर च बड़ी उम्मीद है इंशाल्लाह ना इनू आराम आ जाएगा।
ਡੈਕਸਾ ਦੀ 1 cc ਐਂਪਿਊਲ ਹੁੰਦਾ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਲਗਾਇਆ। ਤੇ ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਇਹਦੀ ਕੱਢ ਲਾਂਗੇ ਹਵਾ। ਲਓ ਜੀ, ਆਪਾਂ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਹੁਣ ਇਹਨੂੰ ਲਾ ਦੇਵਾਂਗੇ ਲਿਆ ਕੇ। इंजैक्शन सूई तुसी नीडल पास करके तो थोड़ी जी ना सक कर लेनी है ताकि ब्लड वाली वेन च ना लगे। लो जी, इंजैक्शन गया लग, ए देख लो। अपनी वीडियो ना खास तौर पर नवे शौकीन भरावां वास्ते आ, क्योंकि पुराने बंदे तो माशाअल्लाह बहुत कुछ जानते हैं, साढ़े तो भी ज़्यादा जानते हैं, क्योंकि साडा तो शौक है कोई 7-8 सालों का, तो इस तो ज़्यादा तजर्बा भी नहीं साडा। ते लेकिन जिन्ना कुछ सानू पता वा इंशाअल्लाह असीं जरूर तुहाडे नाल शेयर करांगे जिहड़े नवे भरा अपने, ताकि उन्होंने कोई मसला बने तो वो ना अपना जानवर का बर वक्त इलाज कर सकें। बाकी माशाअल्लाह बहुत पुराने बंदे आ, उन्होंने माशाअल्लाह बहुत कुछ पता है, साढ़े नाल ज़्यादा पता, असीं भी उन्होंने को सीखा बल्कि। तो उम्मीद करते हैं तुहानू अज दी वीडियो पसंद आई होएगी। नाल ही सानू इजाज़त दिओ। अस्सलाम वालेकुम।